एवरीवन वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ आज बारिश हो रहा है और देखिए सब लोग नहा रही हैं, इतना सारे लोग छत पर। आज हमारे गांव में बारिश हुआ है, बहुत अच्छा था। तो मतलब सब लोग नहा रहे, इतना तेज़ मतलब आंधी भी बह रहा है। तो हम सोचे आप लोग के लिए छोटा सा वीडियो बनाए। तो देख सकते हो इतना पानी पानी हुआ है, इधर भी देख सकते हैं पानी भी आ रहा है किस तरह से, और बारिश भी हो रहा है। सब लोग नहा रहे हैं। मेरी बेटी भी नहा कर आई, अभी देख लीजिए वो फिर कह रही मम्मी मुझे ठंडी लग रहा है। अब